بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في مقام آخر ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون وقال في مقام آخر الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور وقال الله تعالى في مقام آخر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما معزز سامعین اسلامی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں تمام قسم کی تعریفات حمد و ستائش عظمت و کبریائی تحمید و تقدیس تعریف و توصیف اس خالق کائنات مالک ارض و سما اور مدبر انس و جا کے لیے ہے جو ہم تمام انسانوں کا اور کائنات کی ذرہ ذرہ چیزوں کا مالک مربی اور پالنہار ہے بے شبہ درود و سلام ہو اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ پر اس کا نام نامی اسم گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جنہوں نے دنیا کے اندر آ کر حق کو باطل سے نور کو تاریکی سے اور ہدایت کو گمراہی سے چھانٹ کر نمایاں اور واضح کر دیا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز سامعین اللہ رب العالمین کا فضل و کرم اور اس کا احسان ہے کہ رب العالمین نے آج ہمیں زندگی عطا فرمائی ہے اور آج کی صبح ہمیں میسر کی ہے اور آج کا یہ جمعہ کا دن جو سید الایام ہے اللہ نے ہمیں مہیا فرمایا ہے اللہ رب العالمین کے ہم شکر گزار ہیں اور اللہ رب العالمین سے ہم توفیق مانگتے ہیں کہ رب العالمین ہمیں جب تک دنیا میں زندہ رکھ ایمان کی حالت پر رکھ اور ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر ہو میرے بھائیوں میری ماں اور بہنوں آج کے خطبہ جمعہ کا موضوع جیسا کہ ہم نے اشتہار میں دیکھا
کی بہت ہی اہم موضوع ہے، قبر کے تین سوالات۔ اسلامی بھائیوں، قبر کے تین سوالات تو ہم سب کو معلوم ہے، تقریباً بچوں کو بھی معلوم ہوگا کہ قبر کے اندر فرشتے کیا سوالات کریں گے، لیکن کبھی اس سوالات کے تعلق سے ہم نے کبھی غور نہیں کیا، کبھی سوچا نہیں کہ اس سوالات کے جوابات کون دے پائے گا، کیسے دے پائے گا، اور دینے کا طریقہ اور انداز کیا ہوگا۔ اسلامی بھائیوں، اسی لیے جب ہم قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن کریم جب سورہ ملک آپ پڑھیں گے تو سورہ ملک کی جو میں نے دوسری یا تقریباً تیسری آیت میں نے پڑھی ہے، اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر ارشاد فرمایا، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ وہی وہ ذات ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا ہے، یعنی اللہ رب العالمین نے ہی موت اور زندگی دونوں کا خالق اللہ رب العالمین ہے، دونوں کی پیدائش اللہ رب العالمین نے کی ہے، اور پیدا کیوں کیا دونوں کو اللہ نے، موت کو بھی پیدا کیا اور زندگی کو بھی پیدا کیا، کیوں؟ اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، میں نے اس لیے پیدا کیا تاکہ میں تمہیں آزماؤں، تمہیں دیکھوں، تمہارا امتحان لوں، تمہارا اگزام لوں کہ تم میں بہترین عمل کرنے والا کون ہے، تم میں اچھا عمل کرنے والا کون ہے، نیک اعمال میں آگے بڑھنے والا کون ہے۔ اللہ رب العالمین نے موت اور زندگی کو پیدا کیا اسی لیے تاکہ وہ آزمائے، ہمارا اگزام لے، ہمارا امتحان لے کہ میرا کون بندہ موت میں بھی زندگی میں بھی اچھا عمل کرتا ہے۔ اب یاد رکھیے گا کہ موت اور زندگی کہتے کسے ہیں، موت کہتے ہیں روح کا جسم سے انفصال ہو جانا، روح کا جسم سے الگ ہو جانا، یہ موت ہے۔ اگر ہمارا جسم کام کر رہا ہے، ہماری تمام چیزیں بالکل ایکٹیو ہیں، حرکت کر رہی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جسم کے اندر روح ہے۔ اگر یہ روح نکل جائے، یہ روح اگر جسم سے الگ ہو جائے تو سمجھ جائیے کہ موت ہے، اور روح کا جسم سے مل جانا یہ زندگی ہے۔ روح اگر جسم سے الگ ہو گئی تو انسان کی موت آ جاتی ہے، انسان چلا جاتا ہے۔ اسلامی بھائیوں، یاد رکھیے، اللہ رب العالمین نے واضح طور پر کہہ دیا کہ میں نے موت اور زندگی کو پیدا اسی لیے کیا تاکہ میں تمہارا امتحان لوں، تمہیں آزماؤں کہ تم میں بہترین عمل کرنے والا کون ہے۔ اسلامی بھائیوں، آج دنیا کے اندر بھی امتحانات ہوتے ہیں، دنیا کے اندر بھی بڑے لوگ بھی، چاہے وہ بڑے ہوں، بچے ہوں، جوان ہوں، سب کے سب کسی نہ کسی ذریعے سے امتحانات دیتے ہیں، اگزام حال میں پہنچتے ہیں۔ میرے بھائیوں، آج تقریباً کچھ ہی مہینہ پہلے یا کچھ ہی دنوں پہلے نیٹ کا امتحان ہوا، ہمارے بچے کتنے فکر مند تھے نیٹ میں کیا ہوگا، کیسا امتحان ہوگا، پیپر کیسا ہوگا، پیپر میں سوالات کیسے ہوں گے، اور اس نیٹ کے امتحان کے لیے سال بھر سے وہ اتنے ایکٹیو تھے، اتنے فکر مند تھے کہ میں سمجھتا ہوں کہ راتوں کو نیند بھی ان کی حرام تھی، سکون حرام تھا، چین سکون ختم ہو گیا تھا، اور جب وہ ایگزامینیشن ہال میں پہنچتے ہیں تب انہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہمارا پیپر ہے اور اس پیپر کا ہمیں ایگزام دینا ہے اور اس کا جواب دینا ہے۔ اگر جواب صحیح ہوا تب تو اچھے مارکس لا سکتے ہیں، اگر جواب غلط ہوا تو ہم سماج میں کیا منہ دکھائیں گے، ہمارے پیرنٹس ہمیں کیا بولیں گے، ہمارے والدین ہمیں کیا بولیں گے، یہ ہماری فکر مندی ہوتی ہے، ہماری سوچ ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، ذرا غور کیجئے، ایک دنیا کے امتحان کے لیے ہم کتنے فکر مند ہیں، کتنا سوچتے ہیں، جبکہ اگر ایک بچہ ایک بار فیل ہو جائے دوبارہ اسے موقع مل سکتا ہے، دوبارہ اس کو موقع مل سکتا ہے، بہت سارے ذرائع ایسے ہیں کہ انسان اس کے اندر کامیابی لا سکتا ہے، اسے چانس مل سکتا ہے۔ میرے بھائیوں، ایک بچہ اس امتحان میں پاس ہونے کے لیے، ایک ماں باپ اپنی اولاد کو کامیاب دیکھنے کے لیے اور کامیابی کے منزل طے کرنے پر اسے بچوں کو دیکھنے کے لیے، میرے بھائیوں، ماں باپ کتنا خرچ کر دیتے ہیں، پیسہ لٹا دیتے ہیں، اور یہ سوچتے ہیں کہ میرا بچہ نیٹ کے اندر کم سے کم 400 پلس میرا بچہ جو ہے وہ نمبر لائے۔ یہ ماں باپ کی سوچ ہوتی ہے،
लेकिन मेरे भाइयों, मैं उन पेरेंट्स से, उन वालदेन से पूछना चाहता हूँ कि क्या आप कभी सोचे, कभी रात में बैठकर आपने कभी गौर किया कि मेरा बच्चा जन्नत में कैसे जाएगा, मेरा बच्चा कब्र के मनाजिल को कैसे तय करेगा, मेरा बच्चा कब्र का जो सवालात होंगे वो नीट तो छोड़िए, दुनिया के सबसे बड़े इम्तिहान से भी कहीं ज़्यादा वो इम्तिहान अहम है जो कब्र का इम्तिहान होगा और कब्र के सवालात होंगे। क्या उस तीन सवालात के लिए हमारे बच्चे ने कभी सोचा, कभी हमारे बच्चे ने उस सवालात के जवाबात को देने के लिए क्या हमारा बच्चा एक्टिव है, हमारा बच्चा उसको हल कर रहा है? क्या कभी हमने हमारे वालदेन ने औलाद के लिए सोचा? मेरे भाइयों, ज़रा इसकी भी फिक्र करनी चाहिए। इसलिए आज के जो हालात हैं, ज़रा उस पर गौर कीजिए। आज हमारे हालात इतने ख़तरनाक चल रहे हैं, हमारे नौजवान बच्चे, नौजवान बच्चियां जो इर्तिदाद का शिकार हो रही हैं और जो दीन इस्लाम के प्लेटफॉर्म को छोड़ करके वो दूसरे प्लेटफॉर्म को इख्तियार कर रही हैं, मेरे भाइयों, इसके ज़िम्मेदार कौन हैं? इसके ज़िम्मेदार कौन हैं? जो बच्चियां और जो बच्चे गलत कदम उठा रहे हैं, उसके ज़िम्मेदार बच्चे नहीं, उसके ज़िम्मेदार बच्चियां नहीं, उसके ज़िम्मेदार माँ बाप हैं। माँ बाप की ज़िम्मेदारी बनती है कि मेरा बच्चा कहाँ जा रहा है, मेरी बच्चियाँ कहाँ जा रही हैं। माँ बाप को निगाह रखनी होगी। और याद रखिए, मैं मिंबर रसूल से बात कर रहा हूँ कि आज हमारे बच्चे जो गलत कदम उठा रहे हैं, उसकी सबसे पहली वजह है हमारे बच्चे दीनी तालीम से दूर हैं, दीनी तालीम से दूर हैं। जो तालीम अल्लाह और उसके रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह असल्लम ने हमें दी है और इमाम कायनात ने जो गार हिरा से पहली वही आप पर नाजिल हुई थी, जो इकरा की आवाज़ थी, पढ़ने की आवाज़ थी, उस आवाज़ पर अगर हमने लब्बैक ना कहा, उस आवाज़ पर अगर हमने अपने बच्चों को जमा नहीं किया है, तो याद रखिए उसका भुगतान तो भुगतना पड़ेगा। मुसीबतें तो आएंगी, परेशानियां तो आएंगी। और याद रखिए मेरी माँ और बहनों, मेरे भाइयों, अगर हमारे बच्चे गलत कदम उठाते हैं तो सिर्फ घर का नाम बदनाम नहीं होता बल्कि पूरे समाज का नाम बदनाम होता है, पूरी कौम का नाम बदनाम होता है। और आपके वजह से अगर कौम का नाम बदनाम हुआ, पूरे समाज का नाम बदनाम हुआ, तो ज़िम्मेदार आप हैं और आपको इसका जवाब अल्लाह के यहाँ ज़रूर देना होगा, ज़रूर देना होगा। इसलिए मेरे भाइयों, मैं ये नहीं कहता कि आप बच्चों को नीट का एग्ज़ाम मत दिलवाइए, डॉक्टरी मत पढ़ाइए, आप दीगर एग्ज़ाम मत दिलवाइए, लेकिन सबसे पहले अगर बच्चों को दीनी तालीम से नहीं जोड़ेंगे तो ये सज़ा आपको मिलनी है, आपको मिलनी है। सज़ा आपको अल्लाह दे रहा है। अल्लाह फरमाता है कि मेरी तालीम और मेरे बारे में अगर अपने बच्चों को, औलाद को नहीं बताओगे तो मैं अपने तुम्हारी औलाद को, तुम्हारे बच्चों को कैसे मालूम होगा? अगर मकतब बच्चों को नहीं भेजोगे, मसाजिद को आबाद नहीं करोगे, मदारिस को आबाद नहीं करोगे, तो क्या होगा? इसका अंजाम तो तुम्हें भुगतना पड़ेगा। और इसीलिए मैं कहता हूँ, हम सब के पास मोबाइल है, आप नेट ऑन कीजिए, सच्चर कमेटी की रिपोर्ट पढ़िए। सच्चर कमेटी ने जो रिपोर्ट पेश की थी, उस सच्चर कमेटी की रिपोर्ट में ये कहा गया था कि अगर मदरसे के अंदर बच्चे जो पढ़ रहे हैं, बच्चों की तादाद जो है सिर्फ 2.5% बच्चों की तादाद मदरसे में है, 100 में से 2.5% बच्चे मदरसे में पढ़ते हैं और 36% बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं, 46 बच्चे जो प्राइवेट स्कूलों में पढ़ते हैं। मेरे भाइयों, क्या मदरसे की इतनी अहमियत है? क्या 2.5% अहमियत मदरसे की है? ये कौन रिपोर्ट पेश कर रहा है? क्या इस रिपोर्ट ने हमारी आंखें नहीं खोली? क्या इस रिपोर्ट ने हमें इस बात का एहसास नहीं दिलाया कि उम्मत के लोगों, मुसलमानों, जागो और अपने बच्चों को दीनी तालीम से जोड़ो। अगर आपके बच्चों को ये नहीं मालूम होगा कि ईमान कितनी बड़ी दौलत है, इस्लाम कितनी बड़ी नेमत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन खालिक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह हमारे रसूल हैं, अगर ये नहीं मालूम होगा तो जाहिर सी बात है आज हमारे बच्चे गलत कदम तो उठाएंगे, माँ बाप के लिए जो रहमत बनकर आए थे जहमत तो बनेंगे, परेशानी का सबब तो बनेंगे। लिहाजा मेरे भाइयों, हमारे लिए ज़रूरी है हम अपने बच्चों को दीनी तालीम से जोड़ें, उलमा से करीब करें और बच्चों को बताएं कि अल्लाह और उसके रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह असल्लम की तालीम क्या है। इस्लामी भाइयों,
इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ कि आज दुनियावी इम्तिहान के लिए हमारे बच्चे जो फ़िक्रमंद रहते हैं, ऐसे ही उन्हें उखरवी इम्तिहान के लिए भी फ़िक्रमंद रहना चाहिए। उन्हें एहसास होना चाहिए कि हमें आखिरत में भी इम्तिहान इस तरह देना है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान की ज़्यारत का हमें हुक्म दिया करते थे। अल्लाह के नबी सहाबे किराम को कब्रिस्तान ले जाया करते थे, और जब कब्रिस्तान ले जाया करते थे, अल्लाह की कसम है, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत बरा इब्ने आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम अल्लाह के नबी के साथ एक जनाजे में शरीक थे, मस्जिद नबी के बाजू में बकी कब्रिस्तान है, बकी में हम लोग मौजूद हैं, और बकी में कब्र तैयार होने में थोड़ी ताखीर हो रही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुनिया के सबसे बड़े इमाम हैं, माफू आनहू हैं, आगे पीछे के गुनाह माफ़ हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब देख रहे हैं कब्र तैयार होने में ताखीर है, तो आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ जाते हैं। आपके हाथ में एक लकड़ी थी, आप उस लकड़ी से ज़मीन को कुरेद रहे हैं, और आप उसी में मुनहमिक हैं, फ़िक्रमंद हैं, सोच रहे हैं, ज़मीन को कुरेद रहे हैं और सोच रहे हैं। उसके बाद कहते हैं, ऐ मेरे सहाबियों या इख्वानी लिमिस लिहादा फ़ाइदु, ऐ मेरे भाइयों तुम इस जगह के लिए तैयारी करो, इस जगह के लिए तैयारी करो। ये कब्र ऐसी जगह है, ये कब्रिस्तान ऐसी जगह है जो अच्छे अच्छे लोगों को अपनी अपने औकात बता देती है, अच्छे अच्छे लोगों को अपनी औकात सिखा देती है। ये कब्रिस्तान ऐसी जगह है जो महल वालों को भी बता देती है, तुम्हारा महल ये 9 मन मिट्टी के नीचे तुम्हें दफन होना होगा। एक कार पर बैठने वालों को भी बता देती है कि तुम्हें 4 कंधों पर सफ़र करके तुम्हें इस शहर खमोशा के हवाले होना होगा। एक अच्छा खाना खाने वाले इंसान को भी बता देती है कि तुम्हें इस बगैर एसी, बगैर लाइट और बगैर पंखे के नीचे तुम्हें रहना होगा। ये तमाम चीज़ें कब्रिस्तान बता देती हैं, इंसान को सबक सिखा देती है। मेरे भाइयों, यही नहीं, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ज़रा गौर कीजिए सहाबे किराम का जज्बा क्या था, जो कब्रिस्तान से जब वो कब्रिस्तान में जाते थे, आखिरत को याद करके इतना रोते थे कि क्या कहते थे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब कब्रिस्तान में जाते, ज़ारो कतार रोते, इतना रोते कि आपकी दाढ़ी मुबारक तर हो जाती, और जहाँ पर बैठ कर रोते वो ज़मीन भी तर हो जाती। ऐसा मालूम होता था कि वहाँ पर पानी रख करके उसको भिगाया गया है, लेकिन वो आँख के आंसू थे, आंसू के कतरात से वो पानी टपक रहे थे और रो रहे थे। लोगों ने पूछा, अय उस्मान क्यों रो रहे हो, वजह क्या है, क्या तुम्हें दुनिया छोड़ने का गम है, क्या तुम्हें अपनी दौलत को छोड़ने का गम है। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, क्या कहा, मैं इसलिए रो रहा हूँ, जन्नत और जहन्नम का तस्करा आता है, उतना रोना नहीं आता है, जहन्नम के आज़ाब को सोचकर उतना नहीं रोता हूँ जितना कब्र के आज़ाब को सोचकर रोता हूँ। इसलिए कि कब्र ये आखिरत की पहली मंजिल है, ये आखिरत की का पहला जीना है। अगर इसके अंदर कामयाबी मिल गई तो तमाम रास्तों में कामयाबी मिल जाएगी, तमाम जगहों पर कामयाबी मिल जाएगी। अगर कब्र के अंदर इंसान फेल हो गया तो उसके आगे के मराहिल और मुश्किल होते चले जाएंगे। मेरे भाइयों, ये सहाबे किराम का एक जज्बा और सहाबे किराम की ये सोच कि कब्र पहली मंजिल है, अगर कब्र के अंदर पास हो गए तो आगे की मंजिल भी पास हो जाएंगे, वहाँ भी आसानियाँ मिल जाएंगी। मेरे भाइयों, यही नहीं, बल्कि मैं आपको बताऊँ, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जब उनकी मौत का वक्त करीब आया तो क्या हुआ, वो भी रोने लगते हैं, आँख से आंसू गिरने लगते हैं। लोगों ने पूछा, क्या बात है अबू हुरैरा, क्यों रो रहे हो, क्या तुम्हें मौत नहीं चाहिए, क्या तुम्हें दुनिया छोड़ना नहीं चाहिए, क्या तुम दुनिया नहीं छोड़ना चाहते हो। हज़रत अबू हुरैरा, ज़रा गौर कीजिए, सबसे ज़्यादा हदीसें अल्लाह के नबी से अगर किसी ने बयान की है तो वो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। वो क्या बोल रहे हैं कि आए मेरे साथियों, मुझे दुनिया छोड़ने की वजह से रोना नहीं आ रहा है, मौत आ रही है इस वजह से रोना नहीं आ रहा है, बल्कि मुझे रोना इसलिए आ रहा है,
कि मैं जिस सफ़र पर जा रहा हूँ उस सफ़र के लिए मेरे पास तोशा कम है और मेरे गुनाह बहुत ज़्यादा हैं। जिस टीले पर मेरी शाम हो रही है मुझे नहीं मालूम है कि मेरा ठिकाना जन्नत होगा या जहन्नम होगा। अल्लाहु अकबर, इतने नेक लोग, अल्लाह के नबी के साथ उठने बैठने वाले, आपके नक्शे कदम पर चलने वाले, आपकी बातों को बयान करने वाले, उनका मामला यह है कि वो कह रहे हैं कि मेरी शाम ऐसे टीले पर हो रही है कि मुझे नहीं मालूम कि उसके आगे जन्नत या जहन्नम है, मेरा ठिकाना कहाँ होगा, मुझे उसकी खबर नहीं है। मेरे भाइयों, ज़रा गौर कीजिए, हम कितने गुनहगार हैं, हम कितने ख़ताकार हैं, दिन भर में कितने गुनाह करते हैं, उसके बाद भी सोचते हैं जन्नत तो आसानी से मिल जाएगी, जहन्नम से आज़ादी का परवाना बड़ी आसानी से मिल जाएगा। मेरे भाइयों, याद रखिए, जन्नत पाने के लिए बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है, कुर्बानियाँ देनी पड़ती है और कब्र की मंजिल को तय करना पड़ता है। जो कब्र की मंजिल को तय कर लेगा जन्नत उसे आसानी से मिल सकती है, और जो कब्र की मंजिल को तय नहीं कर पाएगा उसे जन्नत नहीं मिल सकती है। इस्लामी भाइयों, आइए मैं आपको बताता हूँ कि जब इंसान, एक अच्छा इंसान जब उसकी वफात होती है तो उसका हाल क्या होता है, और एक बुरा इंसान जब उसकी वफात होती है तो कब्र के अंदर उसके साथ कैसा मामला होता है। ज़रा इसको सुनिए और सुनने के बाद अपने नफ्स का मुहासबा कीजिए कि हम और आप किस अंदाज में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हमारा मामला क्या है। इस्लामी भाइयों, जब एक अच्छे इंसान की वफात होती है ना, जब हमारे समाज से, माशरे से एक नेक इंसान की रूह जब निकलती है तो मालूम है आपको, अल्लाहु अकबर, कितना बड़ा मकाम है। नेक बनिए मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, नेक बनिए, नेक अपने वालदेन की खिदमत कीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत और फरमा बरदारी कीजिए, और अपने शौहर की खिदमत कीजिए, अपने औलाद की सही तरबियत कीजिए। नेक आमाल करेंगे तो कितना बड़ा मकाम मिलेगा, वो मकाम आपका दुनिया से शुरू हो जाएगा। इज्जत मिलनी, मेहमान नवाजी आपकी दुनिया से शुरू हो जाएगी। जब एक नेक इंसान की वफात होती है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत से एक फरिश्ते को, जन्नत से जो मौत का फरिश्ता है वो आता है, और एक बेहतरीन खुशबूदार, जो मुस्क की खुशबू से कफन में मुस्क की खुशबू लगाकर, वाइट कपड़ा, बेहतरीन कपड़ा, जो आला क्वालिटी का, जिस आँख ने कभी दुनिया में देखा नहीं होगा, ऐसा कपड़ा वो फरिश्ते लेकर आते हैं, और आने के बाद जब उनकी रूह को बड़ी आसानी से, बड़े प्यार से, बड़ी मोहब्बत से निकालने के वक्त कहते हैं कि आपको सलाम हो, अस्सलामु अलैकुम, सलामती की दुआ करते हैं, सलाम कहते हैं, और सलाम कहने के बाद रूह निकाली जाती है, और रूह को निकालने के बाद उस मुश्क की खुशबू में लपेटते हैं उस रूह को, और उस रूह को लेकर चलने लगते हैं। जब पहले आसमान पर पहुँचते हैं, आसमान के फरिश्ते जो पहले आसमान पर रहते हैं, जब उन्होंने खुशबू को सूंघा तो मालूम एहसास हुआ, तो वो दरवाज़ा खोलते हैं और बोलते हैं, क्या बात है, ये खुशबू कहाँ से आ रही है, अल्लाह का कौन नेक बंदा आज दुनिया से गया हुआ है, रूह किसकी तुमने कब्ज़ की है। फरिश्ते कहते हैं, अल्लाह का मुत्तकी बंदा, परहेजगार बंदा, जिसने दुनिया के अंदर परेशानी को झेलकर अल्लाह और उसके रसूल की बातों पर अमल किया था, आज अल्लाह का वो नेक बंदा मरा है। वो खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, और दरवाजे को खोल देते हैं और कहते हैं, आइए, इस रूह को लेकर आइए। इस तरह दूसरे आसमान पर जाते हैं, तीसरे पर जाते हैं, अल्लाह का हुक्म होता है, अय मेरे फरिश्तों, मेरे इस बंदे की रूह को इल्लियीन में लिख दो। इल्लियीन जो सरकारी जो है लिखने की जगह है, वहाँ पर लिख दो उसको, उसके नाम को इल्लियीन में। अल्लाह के नेक बंदों का मकाम बुलंद जगहों पर होता है, उसको रूह को वहाँ पर लिख दिया जाता है, फिर उसकी रूह को कब्र में उतार दिया जाता है। कब्र में उतारने के बाद जब हम और आप अपने भाई को, अपने भाई बहन को, अपनी माँ को, अपने खानदान वालों को जब कब्र में उतार करके चलने लगते हैं, मालूम है 40 कदम जब हम चलने आगे चले आते हैं, हमारे पाँव की आवाज़ को वो मैयत, वो जिसको हमने दफना कर हम आए हैं, वो सुनता है। और आपको मालूम है अल्लाह क्यों सुनाता है, इसलिए सुनाता है कि आए मेरे बंदे या आए मेरी बंदी,
आज जिसका इंतकाल हुआ है वो सुन ले पाओं की आवाज़ को, जिसके लिए तू दुनिया के अंदर मरती थी, जिसके लिए तू दुनिया के अंदर अपनी अल्लाह की आवाज़ को, अल्लाह की आवाज़ पर लब्बैक कहता था। अगर वो नेक इंसान है तो बात कर रहा हूँ, अगर वो नेक इंसान है जिसके लिए तू तमाम चीज़ें कुर्बानियाँ पेश करता था, आज सब के सब लोग तुझे छोड़ कर चले जा रहे हैं, अकेले छोड़ कर चले जा रहे हैं। दुनिया के अंदर तेरे साथ तेरा बेटा भी था, तेरी बेटी भी थी, तेरी बीवी भी थी और तेरे पूरे खानदान वाले थे, लेकिन आज तेरे साथ कोई नहीं है। आज जब तेरा मामला होगा दुनिया के अंदर, तेरा अगर किसी के साथ लड़ाई होती थी, कोई मामला होता था, पूरे समाज वाले जुट जाते थे, लेकिन आज यहाँ पर तेरे साथ कोई नहीं है, सब तुझे छोड़कर चले जा रहे हैं। अल्लाहु अकबर। जब वो लोग, हम लोग छोड़कर चले आते हैं और कब्र के अंदर जब दफन कर देते हैं, अल्लाह की तरफ से दो फरिश्ते आते हैं, एक का नाम मुनकर होता है, दूसरे का नाम नकीर होता है। दोनों फरिश्ते आते हैं और दोनों फरिश्ते जिनके बाल बड़े बड़े, दांत लंबे लंबे, डरावने शक्ल के, आवाज़ बिल्कुल भारी, डरावनी शक्ल की आवाज़ होती है, वो फरिश्ते आकर उठाते हैं, आवाज़ देते हैं, ये अल्लाह के नेक बंदे उठते हैं। बाज़ हदीस में आता है कि जब उन्हें उठाते हैं तो उन्हें ये एहसास होता है कि गुरूब आफ्ताब होने वाला है, सूरज डूबने वाला है। ये फरिश्ते से कहते हैं, अरे फरिश्तों, असर की नमाज का वक्त ख़त्म हो रहा है, हमें नमाज पढ़ने दो। वो फरिश्ते कहते हैं कि नहीं, अमल का वक्त ख़त्म हो चुका है, अब तुमने नमाज जो पढ़ ली दुनिया के अंदर, अब तुम्हें यहाँ उसका बदला मिलेगा। मेरे भाइयों, वो फरिश्ते उठाते हैं, अब सवालात शुरू होते हैं। पहला सवाल क्या होता है? तीन सवाल जो मैंने मौजू रखा था, वो तीन सवाल गौर से सुनिए, वो तीन सवाल क्या है? पहला सवाल होता है, मन रब्बुका, तेरा रब कौन है? वो अल्लाह का नेक बंदा कहता है, मेरा रब अल्लाह है, मेरा खालिक अल्लाह है, मैंने इबादत अल्लाह की है, मैंने सर को टेका अल्लाह के सामने है, मैंने अल्लाह के सामने हाथ फैलाया है, मेरा रब अल्लाह है। उसके बाद दूसरा सवाल होता है, माँ दीनुका, तेरा दीन क्या है? वो कहता है, दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। तीसरा सवाल होता है, मन नबीयुका, तेरा नबी कौन है? वो कहता है, नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नबी, मेरे पेशवा, मेरा इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये तीनों सवाल का जवाब जब वो बंदा दे लेता है, मेरे भाइयों, अब देखिए मकाम शुरू हो गया, अल्लाह के नेक बंदों की मेहमान नवाजी शुरू हो गई। जब तीनों सवाल का जवाब दे लिया और पास हो गया अल्लाह के इम्तिहान में, तो क्या होता है? अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों को हुक्म देता है कि जहन्नम से एक दरीचा खोल दो, जहन्नम का एक दरीचा खोल दो, सुराख करके दिखा दो। वो जहन्नम की दहकती आग को देखता है तो फरिश्ते कहते हैं, अल्लाह का फजल मानो कि अल्लाह ने तुम्हें इससे बचा लिया, अल्लाह ने तुम्हें इससे बचा लिया। उसके बाद जहन्नम की सुराख को बंद कर दिया जाता है, फिर जन्नत से खिड़की खोल दी जाती है, वहाँ से भीनी भीनी बेहतरीन हवा आती है और कहते हैं फरिश्ते, ऐ अल्लाह के बंदे, तेरा मकाम ये है, तेरा मंजिला, तेरा मकाम, तेरा घर इसमें होगा। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों को हुक्म देता है, मेरे फरिश्तों, जाओ मेरे बंदे के लिए खाने का सामान जन्नत से ला दो। जन्नत से खाने का सामान भी आता है, जन्नत से सोने के लिए बिस्तर भी आता है, जन्नत से सोने के लिए बेहतरीन गादी भी आती है, बेहतरीन जो है कपड़े आते हैं, और बेहतरीन तरीके से उसकी आव भगत के लिए, उसकी मेहमान नवाजी के लिए, वो वहाँ से मेहमान नवाजी शुरू हो जाती है और जन्नत के अंदर उसे वो मकाम उसको दिखा दिया जाता है, ये तेरा मकाम होगा, तेरा मर्तबा होगा। इस्लामी भाइयों, और हम और आप जो अपने मुर्दे को दफन करते हैं तो कब्र कितनी छोटी होती है, लेकिन जब वो जन्नती होगा ना तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी कब्र को इतना कुशादा कर देगा, इतना बढ़ा देगा, जहाँ तक उसकी निगाह चली जाएगी, जहाँ तक उसकी निगाह पहुँचेगी वहाँ तक कब्र कुशादा कर दी जाएगी और कहा जाएगा तेरा घर ये है, क़यामत की सुबह तक तेरा घर यहीं पर होगा और तुझे यहीं पर आराम करना होगा। फरिश्ते कहते हैं, नम कनम मोतिल उरूस, तू सो जा जिस तरीके से एक नई नवेली दुल्हन सो जाती है। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा मकाम इस्लामी भाइयों, नमाज पढ़ने का कितना बड़ा मकाम है, अल्लाह की बात को मानने का कितना बड़ा मकाम है, नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानने का। ये तो मकाम और इज़्ज़त, मेहमान नवाजी किसकी हुई? अल्लाह के नेक बंदों की। अब सुनिए,
जो अल्लाह के बुरे बंदे बनते मरते हैं, अल्लाह के नाफरमान बंदे मरते हैं, नमाजों से गाफिल रहने वाले, अपनी अपने शौहर की इताअत ना करने वालियाँ मेरी माँ और बहनें, अपने अपने बच्चों की सही तरबियत ना करने वाली मेरी माँ और बहनें, आपके लिए ज़रूरी है सुने गौर से बातों को। अगर अल्लाह के नाफरमान बंदे की मौत होती है और हम दफना कर जब चले आते हैं मेरे भाइयों, उसके बाद क्या होता है, जब रूह निकलने वाली होती है, हमारे घर पर हमारा भाई या हमारे बाप या कोई भी ख़ानदान का नाफरमान बंदा मर रहा है, जब उसकी रूह निकलने वाली होती है, जहन्नम से एक काले कलोटे बदबूदार और अजीब गरीब देखने में इतने डरावने खौफनाक फरिश्ते आते हैं, दांत बड़े बड़े, आँख बड़े, आँख जो है बिल्कुल डरावनी शक्ल की, और जहन्नम से टाट लाते हैं, टाट जिस पर हम पैर पोछते हैं, जिसको मैं मिसाल के जरिए समझाना चाह रहा हूँ, वो टाट और उसके अंदर इतनी बदबू, इतनी बदबू, इतनी बदबू कि आदमी एक सेकंड के लिए भी वहाँ पर रहना गवारा नहीं कर सकता है, इतनी बदबू होती है। वो टाट का कफन ला करके लाते हैं और लाने के बाद जब करीब पहुँचते हैं, जब उसकी रूह को निकालना होता है, तो रूह को निकालने से पहले फरिश्ते डांटते हैं, डपटते हैं, ऐ खबीस रूह, ऐ जालिम रूह, अल्लाह की नाफरमान रूह, जल्दी निकल, तुझे निकलना होगा। वो रूह निकलती नहीं है, वो रूह जाना नहीं चाहती, वो यहाँ से वहाँ भागती है। कुरान ने क्या नक्शा खींचा है, कुरान ने कहा अल्लदीन ततवफ्फाहुमुल मलाइकतु, कुरान ने क्या कहा, कुरान ने कहा कि जब उसकी रूह को निकालने के लिए फरिश्ते आते हैं तो उसको पीठ से मारते हैं, उसको पीठ पर मारते हैं, उसको पीछे मारते हैं, सर पर मारते हैं, और उसकी रूह यहाँ वहाँ भाग रही होती है। वो फरिश्ते कहते हैं अखरिजू अनफुसकुम, निकालो जल्दी से, अखरिजू अनफुसकुम, निकालो अपनी रूह को निकालो, अल्यौम तुजज़ून अज़ाबल हून, आज के दिन तुम्हें जिल्लत और रुसवाई के अलावा कुछ नहीं हासिल होगा, आज तुम्हें जलील होना होगा, तुमने अल्लाह की नाफरमानी की है, तुमने नबी के खिलाफ काम किया है, तुमने नमाज नहीं पढ़ी है, कुरान की तिलावत नहीं की है, अपने बच्चों की सही तरबियत नहीं की है, आज तुम्हें जलील और रुसवा होना होगा, इसलिए कि तुमने अल्लाह का और उसके रसूल का इनकार किया था। मेरे भाइयों, उसके बाद उसकी रूह को बिल्कुल सख्ती के साथ निकालते हैं, निकालने के बाद उसकी रूह को जहन्नम से लाए हुए कफन में के टाट में उसको लपेटते हैं, बदबूदार टाट में, और लेकर जाते हैं। जब पहले आसमान के पास पहुंचते हैं, बदबू फैल जाती है, फरिश्ते पूछते हैं बदबू कैसी आ रही है, वो कहते हैं आज अल्लाह का नाफरमान बंदा मरा है, कहते हैं नहीं, हम इसके लिए दरवाज़ा नहीं खोल सकते हैं, ये ऐसी रूह, ऐसी बदबूदार रूह की ज़रूरत नहीं है, ऐसे अल्लाह के नाफरमान बंदे के लिए आसमान का दरवाज़ा नहीं खुल सकता है। अल्लाह अकबर, इतनी ज़िल्लत और रुसवाई शुरू हो चुकी है, मरने से लेकर शुरू हो जाती है वो ज़िल्लत और रुसवाई। और उसके बाद जब देखते हैं फरिश्ते मलकुल मौत कि उसकी रूह को आगे लेके जाने की परमिशन नहीं मिल रही है, तो क्या करते हैं, उसी पहले आसमान से उसी टाट में लपेट करके उसकी रूह को वहीं से ज़मीन पर फेंक देते हैं, ज़मीन पर फेंक देते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाह का हुक्म होता है कि उसकी रूह को सिज्जीन में लिख दो, जिसमें मेरे नाफरमान बंदे की रूह लिखी जा रही है उसके अंदर लिख दो। उसके बाद उसकी रूह को जो है कब्र के अंदर जो है भेजा जाता है, कब्र के अंदर वही दो फरिश्ते आते हैं, मुनकर नकीर दो फरिश्ते आते हैं, सवाल करते हैं वो क्या बोलता है, मर रब्बू का सवाल करते हैं, वो कहता है हाँ हाँ ला अदरी, मैं नहीं जानता, लोग बोलते थे अल्लाह खालिक है, लोग बोलते थे अल्लाह से मांगो, लोग बोलते थे अल्लाह के सामने हाथ फैलाओ, हम सुनते थे लेकिन अल्लाह की बात को नहीं मानते थे, हम अल्लाह की अल्लाह को खालिक तो समझते थे लेकिन किसी और के पास भी जा करके अपने अपने हाथ को फैलाते थे, अपने सर को टेकते थे, अल्लाह को मालिक तो समझते थे लेकिन ये भी समझते थे इसके अलावा भी कोई हमारा मालिक है, हमें कोई रोज़ी दे सकता है, औलाद दे सकता है। मेरे भाइयों, वो कहेगा हाँ हाँ ला अदरी, मैं नहीं जानता हूँ मेरा रब कौन है। उसके बाद फरिश्ते पूछेंगे मा दीनु का, तेरा दीन क्या है, वो कहेगा हाँ हाँ ला अदरी, मैं नहीं जानता हूँ। उसके बाद फरिश्ते पूछेंगे मन नबी का, तेरा नबी कौन है, वो कहेगा मैं नहीं जानता हूँ, लोग बोलते थे अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम है, उनकी बात को मानो लेकिन हम नहीं मानते थे, हम एक कान से सुनते थे दूसरे कान से उसको निकाल देते थे। अल्लाहु अकबर, पास हुआ कि फेल हुआ, ये मुर्दा पास हुआ कि फेल हुआ, अल्लाह का नाफरमान बंदा फेल हो जाता है, सवालों का जवाब नहीं दे पाता। अब उसका अंजाम देखिए क्या होता है,
ये कब्र की मंजिल जो पहली मंजिल है, यहाँ से उसके लिए जिल्लत और रुसवाई शुरू हो गई। क्या होता है, अल्लाह की तरफ से एक फरिश्ता जो आँख से अंधा, बातों को गौर से सुनिएगा, ये हदीस की बात बता रहा हूँ, किससे कहानी नहीं है। हजरत बरा इब्न आज़िम कहते हैं, इस हदीस के रावी हैं, कि एक फरिश्ता जो आँख से अंधा, आँख से अंधा, कान से बहरा, मुँह से गूंगा, वो फरिश्ता जो न सुन सकता है, न बोल सकता है, न वो देख सकता है, वो फरिश्ता अल्लाह उसको भेजता है और उसके हाथ में लोहे का एक गुरुस, एक आसा, एक लाठी समझ लीजिए। और उस लाठी के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर उस लाठी को दुनिया के अंदर ज़मीन पर रख दिया जाए और पूरी दुनिया के अंदर जिन्नात और इंसान मिल करके उठाएँ तो वो लोहे की लाठी को नहीं उठा सकते। इतनी भारी लाठी, इतना भारी आसा, और उस आसा के बारे में, उस लाठी के बारे में इमाम कायनात ने फरमाया कि उस लाठी को उस आँख के अंधे और बहरे और गूंगे फरिश्ते को अल्लाह रब्बुल आलमीन देकर भेजेगा। और अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर उस लाठी से पहाड़ पर एक लाठी मार दी जाए तो पहाड़ रेजा रेजा रेती के मानिंद हो जाएगा। अल्लाहु अकबर। मेरे भाइयों, उस लाठी को लेकर वो फरिश्ता आएगा और एक लाठी मारेगा उसके ऊपर, मुर्दे के ऊपर, अल्लाह के नाफरमान बंदे के ऊपर, तो 70 गज ज़मीन के अंदर धस जाएगा, फिर निकालेगा, फिर मारेगा। उसको क्या मालूम सर पे लग रहा है कि पैर पे लग रहा है कि पीठ पर लग रहा है। लाख चिल्लाए, लाख रोए, वो तो बेचारा बहरा है, सुन नहीं सकता, देख नहीं सकता, बोल नहीं सकता, उसे रहम नहीं आ सकती है। क़यामत की सुबह तक वो इस लाठी से उसको मारता रहेगा और उसको सज़ा उसको मिलती रहेगी। अल्लाह के नबी ने फरमाया उसके चीख की आवाज़ को जिन और इंसान के अलावा वहाँ पर जितनी भी मखलूकात रहेगी सब सुन सकती है। अल्लाहु अकबर। मेरे भाइयों, ज़रा इस कब्र के अजाब से कभी बचने की हमने कोशिश किया, कभी सोचा? यही नहीं, बल्कि उसके बाद क्या होगा, कब्र से 99 सांप अल्लाह भेजेगा, 99 सांप। आज एक सांप कोबरा आ जाए तो क्या होगा, हिंदुस्तान के अंदर सबसे जहरीला सांप कौन सा है, किंग कोबरा। सऊदी अरब के अंदर भी किंग कोबरा, और कोबरा के बारे में आप जब पढ़ेंगे तो वो अपने 20 मिलीग्राम जहर से वो एक 70 किलो के आदमी को मार सकता है, लेकिन बैक वक्त वो 200 से 300 मिलीग्राम जहर को छोड़ता है। अब बताइए, जब 20 मिलीग्राम से एक आदमी मर सकता है तो 200 से 300 मिलीग्राम जहर छोड़ता है तो कितने आदमी को मार सकता है। जहर कितना पॉइजन, कितना खतरनाक होता है किंग कोबरा का। एक छोटा सा सांप आता है, हम डर जाते हैं, हम भागने लगते हैं, हमें ठिकाना नहीं होता, हम उसको बुलाते हैं, उसको बुलाते हैं, लेकिन कब्र के अंदर 99 सांप हो गए। मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, 99 सौ में एक कम। और एक सांप के बारे में बताऊं आपको, एक सांप के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया एक सांप जो गधे के बराबर होगा, ऐसे 99 सांप होंगे, एक सांप की जसामत गधे के बराबर होगी, एक सांप के 70 सर होंगे, एक सांप के 70 मुंह होंगे, और 70 मुंह वाला सांप 99 सांप, और उसका पॉइजन, उसका जहर इतना खतरनाक होगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर वो जहर एक मर्तबा ज़मीन पर फेंक दे, जहर छोड़ दे, तो दुनिया के अंदर जितनी खेतियां हैं सब जल कर राख हो जाएंगे। कितना बड़ा पॉइजन है, कौन बचाएगा आपको वहाँ पर? है कोई लाइट, है कोई आदमी, है कोई डंडा जिससे आप मार सकते हैं? एक को मारेंगे, दो को मारेंगे, कैसे मारेंगे, कहाँ भागेंगे आप? 99 जहरीले सांप और पॉइजन वाले जो क़यामत की सुबह तक डसते रहेंगे। यही नहीं मेरे भाइयों, बल्कि 99 बिच्छू भी आएंगे, 99 बिच्छू। हदीस के अंदर अल्लाह के नबी ने फरमाया एक बिच्छू की जसामत आप देख लीजिए, समझ लीजिए, कुत्ते या खिंजीर के बराबर होगी, बकरी के बराबर होगी,
एक बिच्छू और ऐसे 99 बिच्छू होंगे, एक बिच्छू अगर डस मार ले, अगर आपको डंक मार ले, हमारी जान चली जाती है, हम मौत के आगोश में चले जाते हैं। मेरे भाइयों, 99 बिच्छू होंगे और 99 बिच्छू उस हमारे कब्र के अंदर, 99 सांप और एक अंधा बहरा फरिश्ता, वो लोहे के गुरुज लेकर वो क़यामत की सुबह तक मारता रहेगा। और यही नहीं मेरे भाइयों, अगर उस मुर्दे को, अल्लाह के नाफरमान बंदे को पीने की ज़रूरत पड़ेगी कि मुझे भूख लगी है, मुझे पानी पीना है, अल्लाह कहेगा अय फरिश्तों जाओ जहन्नम के अंदर से पीप और गंदे गंदे खून लाकर उसे पिला दो, और गर्म खौलता हुआ पानी पिला दो, इतना खौलता हुआ पानी होगा एक घुट पिएगा पूरी अतड़ी बाहर निकल जाएगी, अतड़ी पूरी ख़राब हो जाएगी। मेरे भाइयों, ज़रा गौर कीजिए, यही नहीं अल्लाह फरिश्तों से कहेगा अय फरिश्तों जाओ उसे जहन्नम का लिबास पहना दो। लिबास भी कैसा होगा? वो बिल्कुल आग में तपता हुआ होगा, आग में बिल्कुल लाल लिबास होगा, और उसके बाद उसे जहन्नम का उसको बिस्तरा भी बिछा दो। बिस्तरा भी कैसा? आग के अंदर पूरा आग का बिस्तरा। गादी भी कैसी? आग की गादी, और उसके अंदर सोना होगा, वो लिबास पहनना होगा, वो गर्म पानी पीना होगा, और क़यामत की सुबह तक उसे ये अजाब मिलता रहेगा। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बात इसलिए बताई है ताकि मेरी उम्मत के लोग जान जाएं, समझ जाएं, कब्र की जो पहली मंजिल है, कब्र का जो इम्तिहान है, उस इम्तिहान में पास होने के लिए वो दुनिया में कमर कस ले। दुनिया जो दारुल इम्तिहान है, एग्जामिनेशन हॉल है, यहाँ पर तैयारी करे और आखिरत की फिक्र करते रहे। मेरे भाइयों, यही नहीं हजरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक मर्तबा एक कब्र के पास से गुजर रहे थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि कब्र के अंदर जो है वही के जरिए बतलाया गया कि कब्र के अंदर अजाब हो रहा है। कब्र के अंदर क्या हो रहा है? अजाब हो रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे साथियों, ये अजाब मामूली चीज़ की वजह से हो रहा है। वो मामूली चीज़ क्या है मेरी माँ और बहनों, वो मेरे भाइयों, वो मामूली चीज़ ये है, एक दूसरे का की गीबत करना, एक दूसरे से देखकर जलना, हसद करना। अगर कोई आदमी हसद करता है, अगर कोई आदमी किसी पर तोहमत लगाता है, इल्ज़ाम लगाता है, तो इल्ज़ाम लगाने की वजह से भी उसे कब्र में अजाब होता है। दूसरी चीज़ क्या है? पेशाब के छींटे से न बचना। आज हम लोग क्या करते हैं? टाइट पैंट पहन लेते हैं, बैठने को भी तौफीक नहीं हो पाती, ढीला ढाला लिबास पहनिए। टाइट पैंट पहनने की वजह से हम बैठ नहीं पाते, हम जब खड़े होकर पेशाब करते हैं पूरा छींटा हमारे ऊपर आता है, और आने के बाद क्या होता है? नापाक हो जाते हैं, और उस छींटे की वजह से आपको कब्र के अंदर अजाब होगा। कब्र के अंदर आपके आग जलेगी, याद रखिएगा, आग जलेगी, आग। आज हम लोग बहाना मारते हैं पैंट टाइट है, खड़ा हुआ नहीं जाता। याद रखिए, नीयत के बारे में अल्लाह जानता है, नीयत आपकी क्या है, आपकी सोच क्या है, लेकिन आपको बैठकर पेशाब करना चाहिए, पानी लेकर पेशाब करना चाहिए। अल्लाह के नबी का ये फरमान है, नबी की तालीम है कि आप ढीला ढाला लिबास पहनो, बैठकर पेशाब करो और पानी लेकर पेशाब करो। अगर पेशाब का छींटा आपके ऊपर एक भी पड़ता है तो याद रखिए अल्लाह का अजाब आपको कब्र के अंदर ज़रूर मिलेगा। इस्लामी भाइयों, नौजवानों, पेशाब के छींटे से बचिए। इसीलिए मेरे भाइयों, जब भी कब्रिस्तान जाएँ, ज़ियारत करें, देखें जा करके कि कब्रिस्तान के अंदर सब कब्र मौजूद है और सब कब्र सन्नाटा है। सन्नाटा ये कह रहा है कि इस शहर खामोशा में आना है और इस सन्नाटे के हवाले है होना है, कोई पुरसान हाल नहीं होगा, कोई देखने वाला नहीं होगा। लिहाजा मेरे भाइयों, मैं आपको पैगाम देना चाहता हूँ कि अल्लाह के लिए कब्र के अज़ाब से डरिए, कब्र के अज़ाब से डरिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नबी आखिरी वक्त में हैं, ज़िंदगी का आखिरी लम्हा है, और हमारे नबी की ज़ुबान पर लुकनत आ गई, बोल नहीं पा रहे, कह नहीं पा रहे, हमारे नबी को मिसवाक मांगनी पड़ रही है तो बोल नहीं पा रहे हैं, आवाज़ नहीं निकल रही है। मौत की सख्ती इतनी ज़्यादा है, मौत का वो वक्त इतना ख़तरनाक होता है कि सहाबे किराम दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा हव्विन अला सकरातिल मौत, ऐ अल्लाह मौत के सकरात के वक्त हमारे लिए आसानी कर देना। और हमारा नबी जो दुनिया का इमाम है, उस नबी को भी मौत के
मौत के सकरात ने इतना जकड़ लिया था कि ज़ुबान पर लुकनत आ गए, परेशानी बढ़ने लगी। अल्लाह के नबी, हमारे नबी आयत आयशा की गोद में अपने सर को रख करके कभी उठ रहे हैं, कभी बैठ रहे हैं, कभी हाथ पानी में डाल रहे हैं, कभी पानी वाले हाथ को चेहरे पर मल रहे हैं। जब हमारे नबी के साथ मौत के वक्त यह हो सकता है तो हम और आप क्या हैं, हम और आप क्या हैं मेरे भाइयों? आज दीन से दूर हैं, बच्चों पर नज़र नहीं रखते हैं, बच्चों की सही तरबियत करने में हम बिल्कुल लापरवाह हो चुके हैं। मेरे भाइयों, ज़रूरत इस बात की है कि हम सब मिलकर के बच्चों की सही तरबियत करें और बच्चों को बताएं कि ईमान और इस्लाम क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करें कि रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों के गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमारे ख़ताओं को माफ़ फरमा दे। हमें कब्र जो पहली मंजिल है, अल्लाह इस मंजिल को आसान कर दे। रब्बुल आलमीन हमारे नौजवानों को भी इस बात की समझ दे कि वो भी कब्र की फ़िक्र करें, कब्र में जाने की तैयारी करें, आखिरत की फ़िक्र करें और कब्र के जो सवालात हैं, जो ऑप्शन हैं, उसकी भी तैयारी करने की हमें तौफीक अदा फरमा दे। रब्बुल आलमीन हमारे जो बच्चे और बच्चियाँ जो राह रास्त से, जो दीन इस्लाम से जो दूर हो रही हैं, अल्लाह उन्हें करीब कर दे। अल्लाह हमारे जो और जो ज़िम्मेदारान हैं, जो पेरेंट्स हैं, उन्हें तौफीक दे कि अपने बच्चों पर निगाह रखें, बच्चों को पर्दों में, बच्चियों को पर्दों में रखें और पर्दे की अहमियत को समझाएं ताकि बच्चियां हमारी जो दीन से दूर ना हो पाएँ और सही रास्ते पर चलती रहें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे ख़ताओं को माफ़ फरमा दे, जो दुनिया से गुजर चुके हैं उनके कब्र को नूर से मुनव्वर कर दे, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमा दे। आमीन। तकब्बल या रब्बुल आलमीन।